प्लीज बिगिन विद द रेसिटेशन मिस जस्ट गिव मी अ अनुष्का. मिनट मिस जस्ट गिव मी अ मिनट मैं अपने दुपट्टा लेके आई. ओके. यस أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله. You already know that your Cambridge paper of history, that is PSET paper 12059, is of 1 hour and 30 minutes. And you have got 5 questions. Out of 5 questions, the very first question is compulsory. That has more than 3 parts. Whereas from question 2, question 3, question 4, question 5, you have option. You can leave out 2 questions and you can select 2. And then altogether you had to do 3 questions, including question 1. Okay. Okay. So similarly in assessment as well, अगर देखा जाए उसूलन आपको 30 minutes ही देने चाहिए एक, क्योंकि एक तरीके से ये अगर compulsory type question अगर आपको मिला तो ये आपको 30 minutes में ही करना होगा. ठीक है, फिर भी let's see, I might give you a leverage of 5 to 10 minutes because since you are giving tests virtually. तो देयर कैन बी अनसर्टेनिटी, इसलिए मैं 10 मिनट्स का आप लोगों को लेवरेज दूंगी, लेकिन उससे ज्यादा का कोई टाइम नहीं होगा. 45 मिनट्स या 50 मिनट्स या 50 मिनट्स के बाद मुझे बच्चे कह रहे हैं हमें साथ फिर लिंक भेजना है. नो, इट वॉन्ट बी द केस. यू हैव टू हैव योर बैकअप ऑप्शंस, ऑल्टरनेटिव्स इन केस आपका जो है इलेक्ट्रिसिटी फेलियर हो गया है, कुछ भी इशू हुआ है, तो आपके पास कुछ ना कुछ बैकअप ऑप्शन होना चाहिए कि आप उस टेस्ट को कर सकें. ऑब्वियसली इट वुड बी थ्रू गूगल फॉर्म. If you are unable to continue with the Google form in Zoom meeting, you will tell me through a private message that Miss, we are unable to continue with the form or join the meeting due to whatsoever reason. Can you share the link with us through WhatsApp? I might share it privately. Okay, so not in group. Am I clear? Yes, miss. Okay, so let's see what we have covered up till now. From section 2, we covered all these 7 mark questions. Just have a look. If you have missed out a single one, try to do it in your copy, in your notebooks, because it will be a kind of your notebooks are the your possession, you can say in which you put your own knowledge, your own wording. You use your own wording up to the level of understanding which is related to you. So it will be easier for you to study from your own notes rather than rote learning from any other source. So I will prefer कि आप लोग अपने जो notes हैं वो बनाइए और अपनी कॉपी में ही बनाइए. ऑब्वियसली नोट्स आप लोग ऐसे नहीं बना सकते, यू नीड अ रिसोर्स मटेरियल, दैट इज व्हाई आई शेयर विद यू ऑल दीस नोट्स एंड यू हैव योर बुक ऑलरेडी. तो आप उसमें से भी हेल्प आउट ले सकते हैं, बट ट्राई नॉट टू जस्ट कॉपी पेस्ट एवरीथिंग. ट्राई टू राइट इन योर ओन वर्ड्स, मेक द वर्डिंग इजियर फॉर यू सो दैट इट्स इजियर फॉर यू टू रिमेम्बर. ठीक है, तो ये सारे 7 mark questions हैं जो सेक्शन 2 में हमने कवर किए थे. Why was Bengal partition 1905, जो हमने अभी क्लास O1 के साथ में पढ़ा रही थी, तो मैंने आप लोगों को भी कहा था कि आप लोग O1 के साथ भी क्लास ज्वाइन करें ताकि आप लोगों का एक तरीके से रिविजन भी हो जाए फर्स्ट चैप्टर ऑफ सेक्शन 2 का. ठीक है, Why was there similar deportation in 1906, ये भी हम कर चुके हैं. Why was similar deportation important for the Muslims of India, ये भी हम कर चुके हैं. Why was Muslim League formed in 1906, अपने अगर हो सके आप लोग पास, अगर आपके जर्नल सामने मौजूद है आप लोग टैली चेक करिए
कि ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने किए हुए हैं या नहीं किए हुए. अगर नहीं किए हुए हैं उसको लिख लीजिए कि दैट यू हैव टू डू इट इन योर जर्नल. व्हाई डिड कांग्रेस अपोज द मोनुमेंटो रिफॉर्म्स. Why was Bengal partition reversed in 1911? Reasons, 7-mark questions in sare. Why was Lucknow Pact drawn up between Congress and the Muslim League? What was the need of the Lucknow Pact at that time? Why did the Indians oppose the Montague-Chelmsford reforms? Why was the Khilafat movement started? Ye bhi hum kar chuke. Why did the Khilafat movement fail? ये मेजर टू रीजंस थे, मेजर टू क्वेश्चंस थे जो हम एक तरीके से पूरे चैप्टर को रैप अप कर रहे थे. इसको हमने बहुत डिटेल में किया था. व्हाई वाज द खिलाफत मूवमेंट इंपॉर्टेंट फॉर द मुस्लिम्स ऑफ इंडिया. देन व्हाई डिड द ब्रिटिश गवर्नमेंट सेंड द साइमन कमीशन टू इंडिया इन 1927. व्हाई वाज नेहरू रिपोर्ट ऑफ 1928 अपोज्ड बाय द मुस्लिम लीग. कौन सी ऐसी बात थी जिसकी वजह से मुस्लिम लीग ने नेहरू रिपोर्ट को अपोज किया था. इट वॉज रिमेम्बर इट वॉज निगेटिंग द राइट ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट एंड इट वॉज निगेटिंग उर्दू एज ऑफिशियल लैंग्वेज. इंस्टेड इट वॉज इम्पोजिंग हिंदी एज ऑफिशियल लैंग्वेज इफ यू रिमेम्बर. Why did Jinnah produce his 14 points? Reasons of his 14 points? What was the need of that time? जो याद है मैंने ये क्वेश्चन आप लोगों को दिया था जब मैं पढ़ा रही थी ये चैप्टर. आर यू टेली चेकिंग और नॉट? चेक करें सब अपने जर्नल में. जी इसलिए क्योंकि आप तो शुरू की क्लासेस में नहीं थे इसलिए कह रही हूँ. आपको समझ में आ रहा है कुछ? यू हैड टू टेली चेक इट फ्रॉम योर जर्नल कि ये सारे क्वेश्चंस आपने किए हुए हैं अपने जर्नल में या नहीं किए हुए. इफ यू हैवंट डन इट राइट दीज नोट्स विद यू एज वेल ताकि आप इसमें हेल्प ले सकें. बट ट्राई नॉट टू कॉपी पेस्ट इट. देन व्हाई वाज अल्लामा इकबाल इंपॉर्टेंट फॉर द पाकिस्तान मूवमेंट. Why were three roundtable conferences held between 1930 to 1932? Reasons of the roundtable conferences, ये भी हम कर चुके हैं. Why was the second roundtable conference unsuccessful? इसको हमने डिटेल में evaluate किया था अगर आपको याद हो. Success and failures of each of the roundtable conferences. Why were the roundtable conferences important? ये एक तरीके से इसमें भी success और failures वगैरह आ जाएंगे. अच्छा इम्पोर्टेंट में आप सक्सेस ही लिखेंगे. व्हाई वाज चौधरी रहमत अली इम्पोर्टेंट टू द पाकिस्तान मूवमेंट. इनकी भी आप जो वर्क बताएंगे इनको अभी हमने चैप्टर नंबर 10 में बहुत अच्छे से स्टडी किया है. मोहम्मद अली जिन्ना अल्लामा इकबाल और चौधरी रहमत अली को हमने दोबारा से इन पर्सनैलिटीज को रीइवैल्यूएट किया है. व्हाई वाज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अपोज्ड बाय द इंडियंस. ये क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं. इम्पोर्टेंस भी कर चुके हैं. मुस्लिम लीग 1937 के अच्छा इस तो डोंट यू थिंक एक कंबाइंड क्वेश्चन भी दे सकते हैं ये लोग 14 मार्क का. That what do you think? Why Muslim League was successful in elections of 1945 till 46 in comparison to elections of 1937? Type का question आ सकता है? ठीक है. तो इन्होंने अभी तक देखिए comparison वाला नहीं दिया है question 14 mark का. ये individual
जो 7 mark क्वेश्चन है जो मैं आपको बता रही हूँ, कंपैरिजन वाला क्वेश्चन आ सकता है जिसमें 1937 से 1945 के इलेक्शन को कंपेयर किया जा रहा है। इसमें आप ऑब्वियसली क्या करेंगे, आप 1945-46 में ऑब्वियसली सक्सेस फेलियर दोनों बताएंगे, लेकिन इसमें सक्सेस के रीजन ज्यादा होंगे और 1937 में फेलियर्स के रीजन ज्यादा होंगे, बिकॉज इन इट मुस्लिम लीग गॉट फेल्ड, ठीक है, एंड कांग्रेस वॉज विक्टोरियस, इट वॉन मोर सीट्स। सो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। देखिए, ट्राई टू ब्रेनस्टॉर्म, अपनी दिमाग को भी यूज करेंगे, ये इस टाइप इस तरीके से भी तो ये क्वेश्चन आ सकता है। अगर इस तरीके से आया तो मैं कैसे आंसर करूं, सही, थिंक इन दैट वे। व्हाई वाज कैबिनेट जी, इसमें कैसा आप ये शेयर कर दूंगी व्हाट्सएप पे? जी बेटा, मैं शेयर तो कर दूंगी, लेकिन मैं जब जर्नल चेक करूंगी तो मैं ये चीज देखूंगी कि सबने कॉपी पेस्ट किया है इस नोट में से या फिर ओन वर्डिंग यूज किया है। बेटा अब्दुल बासित, डिस्टॉर्शन बहुत हो रहा है आपके जो है ना तरफ, मुझे बिल्कुल क्लियर आवाज नहीं आ रही। ट्राई टू मूव इन एरिया वेयर देयर इज लेस डिस्टॉर्शन। आप चैट के थ्रू मुझे बता दें। अच्छा, सिर्फ क्वेश्चंस बता दूं, ठीक है अब्दुल बासित, आपको सिर्फ क्वेश्चंस बता दिए जाएंगे। ये देखें, अब जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है ना, उनके इन्होंने सॉल्यूशंस के साथ इन्होंने दिए हुए। व्हाई वाज बंगाल पार्टीशन 1905, ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, जो बच्चे रेगुलर थे उन्होंने तो उनको ये सारी चीजें पता है, उनके साथ बकायदा मैंने नोट्स, मतलब कहा था कि आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए सो दैट यू कैन राइट इन योर ओन वर्ड्स, ठीक है। तो ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो उन्होंने डिटेल में यहाँ पे आंसर के साथ बताया है। व्हाई वाज सिमिलर डेपुटेशन ऑफ 1906 अकर्ड, व्हाट इज द नीड, ये सारे क्वेश्चंस हम कर चुके हैं, ठीक है। अगर नहीं किए हुए तो आप फटाफट से कर लीजिए अपनी कॉपी में विदाउट एनी डिले, बिकॉज आई एम टेलिंग यू, अगर आप ये समझ रहे हैं कि आप लास्ट मोमेंट में सब कुछ कर लेंगे तो लास्ट मोमेंट में सब कुछ करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होगा, बिकॉज अगर आप समझ सके नीड को, नीड ऑफ टाइम को, तो अब हमारे पास थर्ड सेक्शन है और थर्ड सेक्शन इज नॉट दैट स्मॉल, उसको हमने डिटेल में, बहुत मुश्किल भी नहीं है, बहुत ईजी भी नहीं है, उसको हमने डिटेल में पढ़ना है। It will take time and जाहिर सी बात है, जब आप उस section 3 पे focus करोगे और उसके question answer करोगे तो meanwhile आपका section 1 और section 2 इतना strong हो जाना चाहिए और उसकी तमाम चीजें आपके पास ready होनी चाहिए कि फिर बाद में ये ना हो कि meanwhile जब आप section 3 के notes अपने पास question answers कर रहे हो तो आपके आपका जो previous work है वो pending हो section 1 section 2 का। Your everything from section 1 and section 2 should be ready in your notebooks for revision. Am I clear? Yes, and your section 3 thing, you will continue from the same journal if your journal is finished. Aisa koi hard and fast rule nahi hai mere subject mein, because aap logon ko pata hai ki 8O se hi history aur geography ki book start ho jati hai, so there isn't any hard and fast rule ki aapko mere subject ke liye copy kharidni hi hai. Agar need hai, agar aapke paas pages khatam ho gaye hain, haan aap tag लाजमी क्लास का टैग लाजमी मेंशन कर दें, अगर ओल्ड कॉपी में भी आपके पास पेजेस मौजूद हैं तो आप उसमें लाजमी टैग मेंशन कर दीजिएगा या जब फ्रंट पेज पे लिख दीजिएगा O2, सो दैट योर कॉपी डू नॉट गेट मिक्स्ड विद O1 स्टूडेंट। मिस, कैन वी डू इट ऑन लूज शीट्स? यस, यू कैन डू इट ऑन लूज शीट्स एज वेल राइट नाउ मीनवाइल, एंड देन यू कैन पेस्ट इट इन योर जर्नल, बिकॉज़ ऑब्वियसली व्हेन इंशाल्लाह ताला स्कूल विल ओपन तो फिर हमें जर्नल में से ही चेकिंग करनी होगी, लूज शीट्स में से तो आप लोग टेस्ट वगैरह दे रहे होते हैं ना, ठीक है? ओके मैम, थैंक यू, यू आर वेलकम। देन चाहिए, ये सिर्फ मैं टैली कर रही हूँ क्या आप सबने ये सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं या नहीं किए हैं। वाज द एटीट्यूड ऑफ कांग्रेस द मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्टर व्हाई मुस्लिम लीग वाज फॉर्मड इन 1906? अब एक रीजन उन्होंने बता दिया है, बाकी रीजन हमें बताने हैं और सेम इस रीजन को भी एक्सप्लेन करना है। ये वाला 14 mark क्वेश्चन है।
ये मेरे ख्याल से आप लोगों ने नहीं किया है मेरे ख्याल से, क्योंकि आपने 7 मार्क क्वेश्चन किया है, व्हाई वाज मिस यूनिक फॉर्म, है ना? तो देख लीजिएगा, ये प्रैक्टिस के तौर पे कर लें. व्हाई डिड कांग्रेस अपोज द मॉडल मिंटो रिफॉर्म्स इन 1909? How successful were British Muslim relations between 1905 and 1911? ये पूरे नोट्स मैं अभी WhatsApp में शेयर कर दूंगी, ठीक है? पूरी डॉक्यूमेंट फाइल में शेयर कर दूंगी. आपने क्या करना है, आपने एटलीस्ट अब क्या दिन ही क्या रह गए, कुछ तो मतलब आप पढ़ना स्टार्ट कर देना. पहले भी थोड़ा बहुत पढ़ लें और थोड़ा बहुत ईद के बाद पढ़ लीजिएगा, ठीक है? एकदम जो है आखिरी मोमेंट के लिए सारी चीजें मत रखिए. It would be difficult for you to remember. और उसको please as an exam ही consider करिएगा. ऐसा नहीं होना चाहिए कि जब मैं paper check कर रही हूँ तो मुझे disappointment हो कि बच्चों की तो तैयारी ही नहीं हुई. It shouldn't be like that. Prepare yourself well. And if you still you have any questions, you can ask me right now. ठीक है, आप लोग देख रहे हैं साथ साथ क्वेश्चंस. मिस हमें असेसमेंट में एक क्वेश्चन कंपलसरी मिलेगा. जी एक ही क्वेश्चन मिलेगा कंपलसरी विद नो चॉइस. ओके ठीक है. द रीजन बिहाइंड इट इज ऑलरेडी आपको पता है कि टाइम लिमिटेशन है, ठीक है? और इसके अलावा ये कि हमने कोई बहुत ज्यादा चैप्टर्स कवर नहीं किए हैं, बहुत लिमिटेड चैप्टर्स किए हैं कवर और बहुत डिटेल में कवर किए हैं. सो आई थिंक अब इसके लिए कोई चॉइस नहीं होनी चाहिए. और चॉइस आपको पता है जब दी जाती है तो वो जब एक से ज्यादा चैप्टर्स दिए जाते हैं तो उसमें या फिर 3-4 चैप्टर्स में देती हूँ तो उसमें से फिर चॉइस बनती भी है. अब चैप्टर ही 2 कवर हुए उसमें से क्या चॉइस होगी? सो आई थिंक देयर शुडंट बी एनी चॉइस एटलीस्ट इन वर्चुअल असेसमेंट. ऑब्वियसली जी चैप्टर 9 और चैप्टर 10 आपका आ रहा है. और ठीक है, बाकी स्टूडेंट्स को वैसे तो मैंने सिलेबस अपडेट किया हुआ है और मैंने बताया हुआ भी आप लोगों को, और टाइम टेबल इंशाल्लाह आप लोगों को मिल जाएगा सॉफ्टवेयर के थ्रू ही. ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस हम लोग Why was it? देखिए different नामों से जो है वो उन्होंने question को address किया. Why was Lucknow Pact important? फिर second question आ गया. Why was Lucknow Pact an important political development? So different style of asking the same question in order to confuse the candidate. But अगर आपने smartly tackle किया उस question को तो आप confused नहीं होंगे. आप आसानी से कर लेंगे. ठीक है. सही है, फिर मैं ये पूरे हैंडआउट जो है मैं शेयर कर लेती हूँ व्हाट्सएप ग्रुप में. आप लोग उसको अच्छे से रीचेक करें, टैली चेक करें. कोई क्वेश्चन अगर आपने नहीं किया अपने पास तो सब चीज़ें अपनी सॉफ्ट कॉपी में मत रखिएगा अपने. मैं बार बार कह रही हूँ अपने नोट्स रेडी रखिए पढ़ने के लिए. अपने नोट्स में से याद करना पढ़ना ईजी होता है. देखिए अंडरस्टैंडिंग के साथ लर्निंग इज ऑल्सो द रिक्वायरमेंट ऑफ हिस्ट्री सब्जेक्ट. अंडरस्टैंडिंग माइट बी द रिक्वायरमेंट ऑफ एनी अदर सब्जेक्ट ओनली understanding, but for history and geography together with understanding learning is also the requirement. So I will suggest कि आप लोग इस तरीके से अपने answers देखें. बहुत complex words भी use नहीं करें, बहुत बच्चों वाले words भी use नहीं करें answer करते हुए कि examiner को लगे कि वो OS के बच्चे OS के level के candidate का paper check नहीं करा, वो किसी 6 or 7 grade के बच्चे का paper check करा. ऐसा examiner को नहीं लगना चाहिए, ठीक है? It should be up to the level of O-level student, but it should be in a language that is easily learned by you. अगर बहुत ज़्यादा complex language आप use करेंगे, तो आप लोगों के लिए ही learning बहुत मुश्किल होगी. जिस तरीके से यहाँ पे answer किए गए हैं, ये बहुत ज़्यादा easy wording में answer किए गए हैं. अगर आप लोगों ने इन notes के screenshots लिए हो, जब मैं बता रही थी, समझा रही थी आप लोगों को questions वगैरह, तो आप लोगों ने देखा होगा कि इनके जो आंसर्स हैं बहुत कॉम्प्लेक्स वर्डिंग यूज नहीं की गई है, बहुत इजी वर्डिंग है. एंड दैट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द एग्जामिनर एज वेल. ही रिक्वायर्स अ वेरी इजी अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज एंड दैट इज दैट स्टैंड्स आउट, दैट लेट योर आंसर स्टैंड आउट इन कंपैरिजन टू अदर स्टूडेंट्स. आपका अगर आंसर आपके पेपर पैटर्न को फॉलो कर रहा है
7 mark question आपने 3 paragraph में answer किया है, हर paragraph में एक reason plus explanation है उस reason की, आपको 7 mark मिलने से कोई नहीं रोक सकता। If you are following the proper paper pattern, you are ready to score A steric, ठीक है? But और history में A steric लाना बहुत easy है, अगर आपके notes बने हुए हैं, ready हैं और आपने याद किए हुए नोट्स पहले से, आपको आखिरी मोमेंट में सिर्फ रिवाइज करना है, यू आर डन विद एवरीथिंग। दैट इज व्हाई आई एम सेइंग अगर आपने सेक्शन 1 सेक्शन 2 के नोट्स रेडी कर लिए अभी तक, उसको एक दफा मैं तो ये कहूंगी जब भी फ्री है गो थ्रू कर लिया करें अपनी कॉपी को, जब भी फ्री है गो थ्रू कर लें सेक्शन 1 के सारे क्वेश्चन को, सेक्शन 2 के सारे क्वेश्चन को, मतलब एक नजर भी देख लेंगे ना आप लोग, आप पॉइंट्स आप लोग के जहन में रहने चाहिए और उसको बस रिकॉल करते हैं। जब आप लोग रिकॉल करते रहेंगे, यू विल फाइंड इट सो इजी एट टाइम ऑफ एग्जामिनेशन कि आप लोग को लगेगा कि कुछ बचा ही नहीं है, सिर्फ सेक्शन 3 है जो थोड़ा सा हमें रिवाइज करना है, सेक्शन 2 तो हमें ऑलरेडी बहुत अच्छे से आता है। बट अगेन ट्राई नॉट टू बी ओवर कॉन्फिडेंट, याद कर लेना इज एवरीथिंग आई नो, बट उसके साथ उसको प्रैक्टिस करना भी जरूरी है। अगर आपने सेक्शन 1 कर लिया है, अपने आप को असेस करें साथ साथ, मैं तो असेसमेंट लेती हूँ बट आपकी भी जिम्मेदारी है बीइंग अ कैंडिडेट कि आपने भी खुद को असेस करना है कि आप लोग सही से आंसर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। यू हैव द मार्क स्कीम विद यू, यू हैव द एरर ऑफ क्वेश्चंस, एक्सट्रैक्ट द एरर ऑफ क्वेश्चन सेक्शन वाइज क्वेश्चन, डू इट, सी द मार्क स्कीम, गिव योरसेल्फ मार्क एंड देन देयर यू गो फॉर द नेक्स्ट सेक्शन, ठीक है? That is how you can score A steric very, very easily. In geography as well, scoring A steric is very easy. You just need to answer what is asked from you. Students stuck in diagrams. Students mostly stuck in diagrams and they never stuck in 6 mark question, but the examiner deduct most of the marks in 6 mark question because student ko 6 mark question karna nahi aata. लेकिन आई बिलीव कि आप सबको 6 mark क्वेश्चन भी आंसर करना आता है ज्योग्राफी के पेपर में। सो एवरीथिंग इज सो इजी, व्हाट इज रिक्वायर्ड इज प्रैक्टिस। 6 mark क्वेश्चन में आप लोग अभी भी गलतियां करते हैं, फुली इवैल्यूएट नहीं करते। कुछ बच्चे हैं जिन्होंने बहुत अच्छा आंसर किया, सपा ने बहुत अच्छा आंसर किया था 6 mark क्वेश्चन, आई वॉज रियली हैप्पी टू सी इट, लेकिन अभी स्टिल बच्चों को प्रैक्टिस करने की जरूरत है, ठीक है? इट्स जस्ट लाइक दैट कि आपसे पूछा जाए कि आपके लिए एक स्मार्टफोन क्यों जरूरी है, तो आपके लिए स्मार्टफोन जरूरी है या आपके लिए एक पीस ऑफ पेपर जरूरी है, तो आप अगर स्मार्टफोन को सपोर्ट कर रहे हैं तो आप स्मार्टफोन के तमाम एडवांटेजेस बताएंगे और पीस ऑफ पेपर के तमाम ड्रॉबैक्स, इट्स जस्ट लाइक दैट। और फिर इन द एंड आप अपना एक कंक्लूजन लिखेंगे कि सिंस smartphone has more weight, it has more advantages and it is more flexible nowadays and it is the need of time nowadays, so I would recommend and I would suggest to use smartphone nowadays in comparison to the paperwork we do. So it's just like that simplest example which I can give you right now to answer 6 mark question, theek hai? डायग्राम्स ज्योग्राफी में बहुत आप लोगों को ग्रिप रखनी है, बार बार डायग्राम्स को रिकॉल करते रहे, जो मोस्ट रिपीटेड डायग्राम्स है वो आप लोग पास्ट पेपर को अगर कर रहे हैं सॉल्व तो आप देख सकते हैं कि मोस्ट रिपीटेड डायग्राम्स कौन सी हैं, मैप्स कौन से हैं, किस टाइप के मैप्स आ रहे होते हैं। एटलीस्ट उन डायग्राम्स को आप अपने बुक में से मार्क कर लीजिए एज मोस्ट इम्पॉर्टेंट, क्योंकि बहुत सी डायग्राम्स हैं, बहुत से मैप्स हैं, हर डायग्राम और हर मैप करना इज नॉट पॉसिबल, बट एटलीस्ट यू कैन डू दोज मैप्स दैट आर मोस्ट रिपीटेड इन पास्ट पेपर्स, और आपने उसको याद करना है ऑब्वियसली, उसमें लोकेशन वगैरह हर चीज़ आपने याद करनी है और वो एक दिन की कहानी नहीं है, आहिस्ता आहिस्ता ही याद हो, ठीक है? दैट्स इट फॉर टुडे एंड स्टिल इफ यू हैव एनी कन्फ्यूजन यू कैन आस्क मी राइट नाउ। कोई कंफ्यूजन नहीं है? अच्छा अब्दुल बासित बेटा, आप क्योंकि एब्सेंट थे टेस्ट में, आप और अशद, तो फ्राइडे के दिन तो बेटा ज्योग्राफी की क्लास है ना, ओवन भी होगी साथ, तो उस क्लास में तो इट्स नॉट पॉसिबल कि मैं आप लोगों का टेस्ट लूँ,
because there will be other students as well jinhone already test de diya hai. So I can take your test tomorrow, or if you stay on Thursday, mere khayal se dekh lijiye. मेरा नहीं ख्याल वैसे फ्राइडे को क्लास होगी, लेकिन देख लेते हैं क्या सिलसिला बनता है. लेकिन ये है कि मेरे ख्याल से तो आप लोगों को कल टेस्ट दे देना चाहिए. अब्दुल बास से नहीं, टाइम टेबल देखने की क्या बात है, आपके पास पूरा दिन है प्रिपेयर करने के लिए, इसमें टाइम टेबल की क्या बात. ठीक है बेटा, दैट्स इट फॉर टुडे. और अब जो है नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं. अब आप लोगों की नेक्स्ट क्लास होगी फ्राइडे को ज्योग्राफी की, उसमें भी हम रिकॉल करेंगे चीजें. एंड आई होप दैट यू ऑल विल जॉइन मी देयर. उसमें डिस्कस करूंगी पेपर कैसा आएगा आप लोगों का भी असेसमेंट में, पेपर पैटर्न क्या होगा, कैसा आएगा ये तो नहीं पता चलेगा ऑब्वियसली, लेकिन पेपर पैटर्न क्या होगा ये सब डिस्कस. ठीक है, ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.